अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम रेहान है। मैं एक फैशन इंजीनियर हूँ। आज हमारे पास लैब पर मौजूद है आईफोन एक्स, जो कि आया है अपग्रेड होने 64 GB से 256 GB पर। तो मैं इसको ट्राई करूँगा कि मैं इसको 10 मिनट में अपग्रेड कर सकता हूँ या नहीं। जी तो फ्रेंड्स, हम लोग आईफोन एक्स को जो है वो 256 GB में कन्वर्ट कर चुके हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि फ़ोन जो है वो इस टाइम एक्टिव है। तो इसको तकरीबन हमें हार्डवेयर को करने में तकरीबन 8 मिनट लगे हैं। लेकिन यहाँ पर ये याद रहे कि मेमोरी दी प्रोग्रामिंग JCP 11 से और सॉफ्टवेयर का टाइम इंक्लूडेड नहीं है, क्योंकि JCP 11 जो है वो ऑनलाइन वर्क करता है और वो स्लो वर्क करता है थोड़ा सा। तो सॉफ्टवेयर में तकरीबन 15 से 20 मिनट लगते हैं और JCP 11 से रीडिंग राइटिंग के लिए तकरीबन 10 से 1 मिनट लग जाते हैं, 5 से 10 मिनट डिपेंड करता है सर्वर के ऊपर। तो अगर आप भी अपने डिवाइसेस आई डिवाइसेस ठीक करवाना चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं।